आज का वर्कआउट तो पूरा जान ले गया रे। अगर बाइक है तो मुझे छोड़ देगा? या पता नहीं कब तू मेरी आदत बन गई। ये राइड तो हमेशा याद रहेगी। तेरे साथ हर पल खास लगता है। भाई अगर तुम्हारे पास भी गर्लफ्रेंड है तो लाइक और सब्सक्राइब कर देना।